अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे पास ये हायर की वॉशिंग मशीन है HWM857288। तो फ्रेंड्स, इसका जो मसला है ना, हम जब भी इसको स्पिनर पे चलाते हैं तो ये वापस रिंस पे चली जाती है। तो वीडियो के लास्ट तक रहिएगा ताकि आपको मैं इसका प्रॉपर सोल्यूशन बता सकूँ कि हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो मैंने पावर ऑन की, अब मैंने मशीन को स्पिन पे चलाता हूँ। ठीक है, तो मैं यहाँ से इसको स्टार्ट करता हूँ। अब तो मैंने स्पिन सेट कर लिया, मैंने स्टार्ट किया। तो अभी देखिएगा, मैंने स्टार्ट कर दिया तो ये अभी फ़ौरन रेस्ट पे वापस चली जाएगी। तो हमने स्टार्ट कर दिया, ये स्पिन पे चलना शुरू हो गई। अब ये देख रहे हैं, ये फ़ौरन रिंस पे वापस चली गई है। अब जो है, अब ये रिंस पे चली गई है वापस। तो अब वीडियो के लास्ट तक रहिएगा ताकि मैं आपको सारा इसका प्रॉपर सोल्यूशन बता सकूँ। इसकी जो सबसे पहली वजह होती है ना रिंस पे वापस जाने की, वो इसका लेवल होती है। तो लेवल इसका बिल्कुल ठीक है, मैंने आपको जैसा दिखाया, मशीन बिल्कुल भी नहीं हिल रही। तो उसके बाद अब मैं पहले हम इसको स्टॉप कर दें और पावर ऑफ करके अब मैं दिखाता हूँ इसके अलावा इसका क्या क्या इशू हो सकता है। हमें जो इसका कवर है इसको हमने खोल लेना है, तो मैंने पहले से खोल के रखा हुआ है। ठीक है, तो मैं आपको दिखाऊंगा इसका ये जो स्विच है ना। ठीक है, ये इसका लीवर का स्विच है। ठीक है, इसका मैं आपको लीवर भी दिखाता हूँ अभी कैप खोल के। ठीक है, जो है ना, ये इसका लीवर है, अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये इसका लीवर है। ठीक है, जो इसको बैलेंस रखता है, यानी कि अगर मशीन अनबैलेंस हो तो ये मशीन को फ़ौरन वापस रिंस पे ले जाता है, ताकि जो कपड़े हैं ना वो वापस से मशीन हंगाले और उनको बैलेंस कर दे। ठीक है, तो अब इसका जो स्विच अगर ख़राब हो तब भी मशीन स्पिन से वापस रिंस पे जाना शुरू हो जाती है, और अगर अनबैलेंस हो तब भी, अगर ये इशू भी ना हो तो फिर इसके किट का इशू होता है। तो हम इसका पहले ये स्विच जो है इसको हम चेंज करके देखेंगे। तो मैं इसका ये जो स्विच है ना, इसको पहले निकाल लेता हूँ यहाँ से। इसका जो पुराना स्विच है ये मैंने निकाल लिया है, तो हम इसकी जगह न्यू स्विच लगाएंगे इसके साथ का। ठीक है, और इंशाल्लाह भी हमारी जो वॉशिंग मशीन है वो प्रॉपर वर्क करना शुरू हो जाएगी। तो आइए हम इसका न्यू स्विच लगाते हैं। ये मैं इसका न्यू स्विच ले आया हूँ। ठीक है, तो अब हम इसको यहाँ पे फिट करेंगे, उसकी तारें वैसे ही लगा देंगे जैसे हमने उसकी उतारी हैं। ठीक है, तो हम इसको यहाँ पे फिट करते हैं और हमारी मशीन जो है इंशाल्लाह प्रॉपर वर्क करेगी। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो हमने ये स्विच इसका फिट कर दिया, तो हम इसकी वायर्स वापस लगा देंगे जिस तरह हमने उतारी थी। तो हम इसके बाद इसका कवर लगाएंगे ऊपर। तब हम मशीन को हम चला के देखते हैं। तो मशीन को पावर ऑन करता हूँ, वापस स्पिन पे लेकर जाता हूँ। ठीक है, तो मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। तो अब हम यहाँ पे 1 मिनट वेट करेंगे कि हमारी मशीन चलती है कि नहीं चलती। तो आप देख रहे हैं जैसा कि अभी मशीन हमारी ये 7 मिनट पे है, लेकिन ये स्पिन पे ही अभी चल रही है। ठीक है, तब हम वेट करते हैं इसको कि ये वापस रिंस पे जाएगी या नहीं जाएगी। तो ये देख रहे हैं जैसे कि हमारी मशीन चलना शुरू हो गई है और ये 6 पे आ गई वापस, और ये रिंस पे नहीं की, और हमारी मशीन बिल्कुल ठीक वर्क कर रही है और ये बिल्कुल ठीक हो चुकी है।